तमिलनाडु के कुन्नूर में सेना का MI-17 हेलीकॉप्टर हादसे का शिकार। हादसे वाली जगह से 4 शव निकाले गए बाहर। 3 घायलों का रेस्क्यू जारी और 3 घायलों का रेस्क्यू कर लिया गया है। सूत्रों के हवाले से खबर मिल रही है कि CDS बिपिन रावत सुरक्षित हैं। बिपिन रावत का अस्पताल में इलाज जारी है। हेलीकॉप्टर में कुल 14 लोग सवार थे। हेलीकॉप्टर हादसे की जगह पर रक्षा मंत्री भी जाएंगे। सूत्रों के हवाले से खबर मिल रही है। मौके का जायजा लेने के लिए रक्षा मंत्री वहां पर पहुंचेंगे। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जाएंगे कुन्नूर। हेलीकॉप्टर हादसे की जगह पर रक्षा मंत्री भी वहां पर पहुंचेंगे। इस वक्त का बड़ा अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी कुन्नूर जाएंगे। सूत्रों के हवाले से खबर मिल रही है। दरअसल अब से कुछ ही देर पहले जानकारी मिली कि सेना का MI-17 हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया है, जिसमें कुल 14 लोग सवार थे। अब ऐसे में ये बेहद दुखद खबर सामने आई कि वहां से 4 शवों को बाहर निकाला गया है और CDS बिपिन रावत भी उस हेलीकॉप्टर में मौजूद थे। गनीमत रही कि अभी फिलहाल उन्हें सुरक्षित बताया जा रहा है। अस्पताल में उनका इलाज जारी है और अभी भी रेस्क्यू ऑपरेशन वहां पर चल रहा है। तो तस्वीरें भी लगातार हम आप तक पहुंचा रहे हैं और ग्राफिक्स के जरिए हम आपको ये पूरा हादसा समझाने की कोशिश भी कर रहे हैं कि किस तरीके से ये हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ। ये देखिए, हेलीकॉप्टर की हम आपको कुछ खूबियां बता रहे हैं, खासियत बता रहे हैं कि इतनी ज्यादा सुविधाओं से लैस ये हेलीकॉप्टर जिसका कोई अंदेशा भी नहीं लगा सकता कि किस तरह से क्रैश हो सकता है, क्योंकि मेंटेनेंस पूरी चेक होती है। लेकिन उसके बावजूद ये जानकारी मिली कि हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया है। और ये देखिए, 26/11 के कमांडो ऑपरेशन में भी इसी हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल किया गया था। तो देखिए कितनी ज्यादा खासियत है इस हेलीकॉप्टर की, कितना ज्यादा ये आधुनिक तकनीकों से लैस है हेलीकॉप्टर। 26/11 के कमांडो ऑपरेशन में भी इस हेलीकॉप्टर का ही इस्तेमाल हुआ था, जिस हेलीकॉप्टर में आज सेना के वो 14 अधिकारी मौजूद थे जिस वक्त पर ये हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ। तो देखिए, एक तरफ हम आप तक तस्वीरें पहुंचा रहे हैं, मौजूदा जगह की तस्वीरें, मौका वारदात की तस्वीरें हम आप तक पहुंचा रहे हैं। और ये देखिए, दूसरी तरफ आप ये सर्कल में देख पा रहे हैं, ये वही जगह है जहां पर हादसा हुआ है। रेस्क्यू ऑपरेशन वहां पर चल रहा है। ये पूरी तस्वीरें आप देखिए किस तरीके की परिस्थितियां वहां पर बनी हुई हैं। रेस्क्यू ऑपरेशन वहां पर अधिकारियों की तरफ से लगातार जारी है। वहां पर लोग पहुंचे हुए हैं, काफी ज्यादा एक्सपीरियंस अनुभवी लोग वहां पर पहुंचे हैं जो जान बचाने की कोशिश में लगे हुए हैं उन सेना के अधिकारियों की जो इस हेलीकॉप्टर में मौजूद थे। और ये जगह की तस्वीरें जहां पर हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ है। तो देखिए किस तरह से ये हादसा हुआ, तमिलनाडु के कुन्नूर में हुआ है। ये बहुत बड़ा हादसा, दुखद हादसा। आपको बता दें कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी इस पूरे हादसे का मुआयना करने के लिए जाएंगे कुन्नूर। सूत्रों के हवाले से ये भी खबर मिल रही है। और फिलहाल आपको बता दें कि 4 लोगों के शवों की भी पुष्टि यहां से हुई है। 4 लोगों के शवों को बाहर निकाला गया है, जिन्हें सेना के अस्पताल में ले जाया गया है। उन शवों को 4 लोगों के शव अब तक बरामद हुए हैं। हालांकि जानकारी ये भी है कि CDS बिपिन रावत वो सुरक्षित हैं, उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है, वहां पर उनका इलाज जारी है। आपको ये भी बता दें कि वायुसेना ने इस हादसे की पुष्टि भी कर दी है और की सेना का जो MI-17 V5 है, रॉयल्टी का मामला है, ये क्या इसका ये बहुत बड़ा मामला था। ये तो देखिए, हम लगातार कोशिश कर रहे हैं उन लोगों के रिएक्शंस लेने की भी जो वहां पर मौजूद हैं और डिफेंस एक्सपर्ट से भी लगातार बात करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि ये समझा जा सके कि आखिर हादसे के पीछे की सबसे बड़ी वजह क्या थी, क्योंकि ऐसा मामला पहले भी सामने आया है। ये कोई पहला मामला नहीं है। ऐसे में इस तरह के हादसों से किस तरह से बचा जा सकता है, आकस्मिक जिन लोगों ने अपनी जान गंवा दी उनकी जान को कैसे सुरक्षित रखा जा सकता है, और जब इस तरह के हादसे होते हैं तो ऐसे में उन लोगों की जान बचाने के लिए क्या कोशिशें की जा सकती हैं, क्या पैरामीटर्स रहते हैं जिनका ख्याल रखना जरूरी होता है, ये हम लगातार जानने की कोशिश कर रहे हैं, समझने की कोशिश कर रहे हैं। अपडेट्स भी आप तक पहुंचा रहे हैं। ये देखिए, यही वो जगह है, हेलीकॉप्टर का मलबा इन तस्वीरों में आप देख पाएंगे। ये हेलीकॉप्टर का मलबा है, ये वो जगह है जहां पर ये हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था। तस्वीरें देखिए बिल्कुल क्लियर हैं, आपको नजर आ रहा होगा। यहाँ से धुआं उठता हुआ भी आपको दिख रहा है। इसी जगह पर यह हादसा हुआ है और मलबा फिलहाल यहाँ पर हेलीकॉप्टर का सिर्फ नजर आ रहा है। तो देखिए कितना भयानक हादसा था। जब ये तस्वीरें हादसे के बाद की देखिए इतनी भयावह लग रही हैं, तो कितनी ज्यादा स्पीड में ये हेलीकॉप्टर रहा होगा जिस वक्त ये क्रैश हुआ, और कितना मुश्किल रहता होगा यहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन करना, ऐसे लोगों को सुरक्षित निकालना। हालांकि 3 लोगों को तो फिलहाल यहाँ से रेस्क्यू कर भी लिया गया है, उनका इलाज भी चल रहा है। तो ऐसे में ये बहुत मुश्किल परिस्थितियां होती हैं जिनसे बाहर निकलना
वाकई ही बहुत मुश्किल रहता है, लेकिन लगातार कोशिश की जा रही है। एक एक जान कीमती होती है, एक एक जान को बचाना महत्वपूर्ण होता है, और ऐसे में किस तरह से जो लोग यहाँ पर लगे हुए हैं वो एक भी जान को बचा पाएं, इसी कोशिश में लगे हुए हैं। और देखिए, ये मौके की तस्वीरें हम आप तक पहुँचा रहे हैं। लोग यहाँ पर मौजूद हैं, लगातार कोशिश जारी है, अधिकारी यहाँ पर पहुँचे हैं, कोशिश की जा रही है लोगों की जान बचाने की। जो अधिकारी इस हेलीकॉप्टर में मौजूद थे, उनमें से जिन जिन को भी बचाया जा सकता है, लगातार वो तमाम कोशिशें की जा रही हैं उन अधिकारियों को बचाने की। हालांकि बहुत दुखद खबर यह है कि 4 लोगों की अभी तक इसमें जान जाने की पुष्टि हो गई है। उनके शवों को बाहर निकाल लिया गया है और अस्पताल में भी ले जाया गया है।